फ्रेंड्स, इस बार मैं फिर आपके लिए एक नया गैजेट लेके आया जो स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत ही यूज़फुल हो सकता है और आप इसके साथ फन भी कर सकते हैं। तो आप इस गैजेट को देख रहे होंगे, कुछ ये पेन के जैसा होता है, ये एक तरीके का पेन ही होता है। चलिए यूज़ करके बताते हैं। चलिए अब इसको खोलते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कि ये एक पेन इसको लिखते हैं, ठीक है। लेकिन लिखने के बाद ये क्या, ये तो गायब हो गया, हमें दिखाई नहीं रहा। चलिए अब दूसरा देखते हैं। अब इसके बाद ये कैप में एक लाइट लगी होती है, इस लाइट पे हम क्लिक करते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर लाइट की रोशनी पड़ेगी, देखिए ये आपको इनविजिबल विजिबल हो जाएगा, आपको दिख नहीं रहा था, अब ये दिखेगा। बंद कर देंगे फिर वो नहीं दिखेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लिए, ताकि आपको इस तरीके की वीडियो आगे भी मिलते रहें। तो आप इस पेन के साथ आप फन भी कर। अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि आपको नोटिफिकेशन पहले मिल सके।